सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको 30 प्लस साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करने वाला हूँ, जिनको यूज करके आप भी अपनी वीडियो को और भी ज़्यादा परफेक्ट बना सकते हैं। उससे पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है राजीव। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि हम सभी वीडियो को प्ले कर चुके हैं, डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक को टाइप करने के बाद में सारे साउंड इफेक्ट वहाँ पे ओपन हो जाएंगे। आपको जो अच्छा लगे डाउनलोड कर लेना। इस वीडियो में इतना ही। आपको साउंड इफेक्ट कौन सा अच्छा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।